is, where the players play. You see this young man, Simba हमने बनाई. फिर हमको पता चला कि सिम्बा एक ब्रांड है. एंड फिर हुआ ये कि सडनली एक नोटिस आया ठप करके ऑफिस में कि सिम्बा हमारा है. तो मतलब अरे बाप रे ये क्या हो गया, ट्रेडमार्क किसी और के पास है. तो मुझे लगा कि मैं जाऊंगा, वकील बैठेंगे, लॉयर बैठेंगे. मैं दिल्ली गया चार्टर लेके इमीडिएटली. तो मुझे लगा कि अब कन्विंस करना पड़ेगा, कोर्ट होगा, अगले सुबह पेपर में कुछ आएगा और बहुत बवाल होने वाला है. अब क्या करूँ मैं. मैं पहुँचा तो ये जेंटलमैन विद अ स्माइल वाज सिटिंग. अरे पाजी हम कब से नोटिस भेज रहे, कोई जवाब नहीं दे रहा है. तो बोला अरे सॉरी मेरी ऑफिस की गलती है ये, कि मुझे पता ही नहीं था, मैं शूटिंग में बिजी था. तो बोला अच्छा अब करना क्या है. तो इसे कुछ नहीं, साथ में प्रमोट करते हैं. बोला ठीक है चलो. सो दिस जेंटलमैन he was very nice to us and very sweet. और हम लोग रायपुर भी गए थे. कभी रायपुर जाओ तो भाई लोग का जलवा देखना भाई. You want to say something? No, I just want to say that it was amazing to have this amazing people in Raipur. हमारे को हमको लगता था हम सबसे बड़े सेलिब्रिटी हैं वहाँ के at one point, you know. And people used to be like, हाँ ऐसा है वैसा है. And then we had them there. And there was so much love, so much appreciation. People, you know, I was just standing there at the airport and people were like, thank you for getting Ranveer, Sara, Rohit to Raipur. And suddenly I thought, yaar, why didn't I do this earlier? And we should have, you know. And I just want to request you guys that you should come to Raipur. People absolutely love you. And we are very thankful to Mr. Rohit Shetty for making such great films, to Ranveer for his love, his passion, and Mr. Sonu Sood and Sara Ali Khan for, you know, making this movie. I think everything is well. We love his films. We love all of their films. And we just want to enjoy it. And they do what they do. I just hope the two lions roar together. Brother, thank you for having us in Raipur. It was, to witness that kind of love, truly overwhelming. We were very emotional, actually. Yeah. Because only when you know, we are here in Mumbai, we just keep doing our work. It's only when these instances, which are few and far between, you go out and firsthand you can meet people and feel the love. It was overwhelming. Thank you for having us. अकेले नहीं, इनके दादाजी सब लोग, हर बार हर एक इंसान ने आके खाना खिलाया. तो मैं, मुझे लगता है इतना सारा खाना खिलाया. सारा बहुत सारा हो गया. बहुत सारा हो गया था उस दिन सर, बहुत ही ज्यादा. I think my dadaji nahi doge and ladkiyan ghar pe aayi, so he made sure that, you know, someone go out. My wife went out and you know, she purchased a nice suit for both of them, and that was just the love. And you know, I could see it in everybody's eyes there. So thank you, Arlene. Thank you. Thank you. Haan ji. So it doesn't seem to be a formal conference, but then the ritual question for you, Rohit. Rohit sir, question for you. Thank you so much. So, oh, absolutely. Then you're younger to me. Yeah, you can call me Nadia. I'm fine with it. So, as usual, the question: how excited are you for this blockbuster that we already know it will be? I've answered this to everyone, I think. You guys are trained by now. Sara, what do you have to say? I'm very excited. I think it's going to be killer, and I just cannot wait. कल देखा है ना, कॉन्फिडेंस देखो. हाँ, मैंने कल पिक्चर देखी है और उसके बाद मैंने सर को कहा कि अभी कोई मुझसे पूछ ले कि कैसे होने वाली है, तो मैं ताड़ के जवाब दूंगी कि बहुत ही ज्यादा अच्छी होने वाली है, क्योंकि अभी 100% यकीन है कि बहुत ही ज्यादा अच्छी होने वाली है. ऑल द बेस्ट. थैंक यू. हाउ अबाउट, लेट्स गो इन द ऑर्डर. सोनू सूद, हाउ अबाउट यू सेइंग? जब फिल्म साइन की बहुत एक्साइटेड था. yeah. जब शूटिंग शुरू की और भी एक्साइटेड था, क्योंकि रोहित भाई के साथ काम करके आई थिंक एक बोलते हैं ना, एक ऐसे एनर्जी बूस्टर है कि जब आप आते हो. yes. जैसे मोबाइल चार्ज करने के लिए चार्जर की जरूरत होती है, रोहित भाई वैसे ही आप आते हो, चार्ज हो जाते हो, ऐसे ना एक्टर काम करके चले जाते हो. फिर फाइनली वो दिन होता है जब पहली दफ़ा फिल्म देखते हो. वो कल का दिन था, 1:30-2 बजे जब ख़त्म हुई फिल्म, तो ऐसा लगा कि जो पिछले 5-6 महीने हमने बिताए हैं वो इतने एंटरटेनिंग थे ऑन सेट्स. Yes. बट आने वाला जो हफ्ता है, जो महीना है, आप लोगों के लिए इतना एंटरटेनिंग रहने वाला है दैट वी कैन वाउच फॉर दैट. इट्स गोइंग टू बी द बेस्ट, द बिगेस्ट दैट द होल टीम हैज मेड. आई एग्री, आई ट्रूली एग्री. एक्चुअली अच्छी बनी है, सच्ची में ना. एक्चुअली अच्छी बन गई यार. हो जाता है कोई कोई फिल्म के साथ, इतनी फिल्में हम लोग बनाते हैं जेन्युइनली. मतलब कल देखा ना तो
सो वेटिंग फॉर द मैन रणवीर सिंह, सेम सवाल. यार मैं ना एक महीने से बोल रहा हूँ फिल्म में ये है, फिल्म ऐसी है, फिल्म वैसी है. कल रात मैंने एक्चुअली पहली बार देखी. आई थिंक अब मुझे कुछ कहना ना, मुझे तो लगता है अब गलत होगा, मुझे कुछ बोलना ही नहीं चाहिए. बस इतना बोलूंगा कि फ्राइडे को आ रही है और देखने लायक है. आप जाना देखने, जितने लोगों को ले जा सकते हो ले जाओ. फैमिली, हाँ, फ्रेंड्स, फैमिली, जितने और लोग होंगे ना आपके ग्रुप में, मेरे को लगता है और मजा आएगा. बिकॉज इट इज ट्रूली अ बिग स्क्रीन एक्सपीरियंस, इट इज ट्रूली अ शेयर्ड व्यूइंग एक्सपीरियंस. लोगों के साथ देखो तो और भी मजा आता है. और जैसा एक्सपीरियंस मेरा कल रात को रहा, आई थिंक दैट्स अ फर्स्ट फॉर मी. मैंने भी 8 साल काम किया है, फिल्में की हैं, लेकिन जो कल रात मैंने एक्सपीरियंस किया उसके लिए, मतलब इट्स प्रिटी इनडिस्क्राइबेबल. कुछ अलग ही ट्रिप था. तो बस अब मैं और कुछ नहीं बोल सकता. मुझे तो एक्चुअली हाँ, समझ गए, देखने लायक है. मैं जितना भी बोलूँ कम है. आप बस जाइए देखने, प्लीज जाइए देखने. सो फैमिली के साथ देखने लायक है, बार बार देखने लायक है. एंड कैन वी गेट टू हियर फ्रॉम यू अन्ना? फ्रॉम मी, मैं क्या बोलूँ, अच्छी बन गई है. मतलब अभी सच्ची में नहीं, मैं हर साल बनाता हूँ उनको, हर 6 महीने में मिलने आ जाता हूँ. मैं अकेला हूँ. हाँ, पिछले साल ये टाइम पे गोलमाल देखो तो मेरे को मतलब बट कुछ फिल्में होती है. सो मतलब मैं आई एम नॉट वन ऑफ दोस के 4 साल बाद मैं कुछ बनाया ना, मैं आ जाता हूँ बेशरम, अभी ये देखना है. सो आई जस्ट वॉन्ट टू से के यू नो कुछ फिल्में होती हैं, जैसे चेन्नई थी या गोलमाल, हर साल बना तो इसलिए मैं जेन्युइनली बाय फ्रॉम माय हार्ट आई एम सेइंग कि कुछ फिल्में होती हैं ना ऑन पॉइंट बैठती है. गोलमाल 3 थी, सिंगम थी, चेन्नई एक्सप्रेस थी फॉर दैट मैटर, गोलमाल अगेन थी, दैट यू नो कि हाँ ये ऑन बीट है फिल्म, जो हमने सोचा था वैसी बनी. सो सिम्बा इज वन ऑफ दैट फिल्म. एंड आई एम नॉट सेइंग कि अरे ये मतलब आप सब देखने आइए, देखिए हमने क्या किया है पहली बार, ऐसा नहीं. फिल्म ना हाई देती है, फिल्म मेक्स यू हैप्पी, फिल्म मेक्स यू क्राई. सो वो है इस फिल्म में, बिकॉज अ कमर्शियल फिल्म. Genuinely say, and I don't know why I'm so genuine today, but aisa hai, matlab you'll feel high, you'll want to clap, you want to cry, you'll cry that what we saw, na? Sure. I'm not saying that it came Mughal Azam, but right. You know, it gives you that high, it gives you that emotionally, you get that jolt, you want to clap. And I think girls will, the first time I'm saying that this is my first film, like it looks like an action film, but it's a woman-oriented action film. That's what my staff is saying. So I hope everybody loves it. Yeah. Thank you. Cricket में एक रोहित शर्मा batsman है, अपने world class batsman. हाँ, कभी-कभी वो छक्का मारते हैं, ball bat के एकदम बीच में से लग के बस जा रहा है, soar कर रहा है और ground के बाहर. अब हमारे Bollywood के रोहित ने world class director जो हमारे हैं, ये Simba उनका वो बैट के बीच में से निकलने वाला वो छक्का है जो मेरे ख्याल से ग्राउंड के बाहर जाने वाला है. Awesome, thank you. So questions, but then just before I open, Praptej Singh, would you like to share about your experience, which you've already done, but then let's talk about your brand which is launching here in Mumbai, Aamchi Mumbai. Yes, a few words. So I think today is a very good day. We just got our first permit for Bombay. So tomorrow we will be shipping our first product. So परसों सिम्बा देखो और नर्सों से सिम्बा enjoy करो. But I think absolutely we are very very excited to come to Mumbai. Finally we've been getting a lot of love from different cities and people from Bombay always call us and क्या Bombay कब ला रहे हो, Bombay कब ला रहे हो. I'm just very happy to launch in Bombay. It's going to be the biggest launch for us and I'm very excited to share the stage with these stalwarts. Thank you. Same here. Q&A. वही है जो आपको चाहिए, वही है जिसकी शाम को आपको तलाश रहती है. सुबह हो या शाम, यही प्रोडक्ट की तलाश आपके लिए. वेबसाइट पे जाके देख लीजिए. भाई ये वो प्रोडक्ट है जो शाम को आपकी घंटी बजा देगा. Okay, so questions are on. Please, one more question. Rohit ji. यूजली क्या होता है, हम अपने एसोसिएशन से डिस्कस कर लेते हैं,
तो एसोसिएशन में कई बार होता है कि ये टाइटल किसी और प्रोड्यूसर के पास है तो हम उससे रिक्वेस्ट करते हैं, हमें लेटर मिल जाता है। बाहर आउट एंड आउट जाके कई बार ऐसा होता है कि किसी कंपनी के पास ट्रेडमार्क है, दैट इज नॉट फ्रॉम अ एसोसिएशन, तो वो लेटर ऑन यू कम टू नो, बस इतना सा प्रॉब्लम। प्रिकॉशन नहीं, प्रप्तेश के पास जाओ, रिक्वेस्ट करो, मिल जाता है। इसका प्रिकॉशन नहीं ले सकते ना, इतनी बड़ी, इतना बड़ा देश, इतने सारे प्रोडक्ट, यू नो, इतने सारे ट्रेडमार्क, अपने को नहीं पता चलेगा ऐसा। नहीं, आई मीन टू से कि अभी रेयरली ऐसा होता है कि ट्रेडमार्क वाला कोई प्रोडक्ट निकलता है, रेयरली इट हैपेंस, यू नो, दिस इज वन ऑफ दैट रेयर केस। रणवीर, कल सबने फिल्म देखा, स्पेशल स्क्रीनिंग था, व्हाट दीपिका हैज टू से अबाउट आफ्टर वाचिंग द, आप उन्हीं को पूछ लो। नहीं, आपसे जानना चाहूंगा, आपसे कुछ तो कहा। ये हमारे घर की बात है सर, मामला जरा पर्सनल है। फिर भी वो जैसे आपने कहा था, कॉम्प्लीमेंट कम देते हैं, मगर कुछ तो कहा होगा। स्क्रीनिंग से निकलते हुए हमारे मीडिया के फ्रेंड्स गेट पर खड़े थे, उनका चेहरा देखा होगा आपने, दैट्स आपको इंडिकेशन मिल जाना चाहिए। शी इज वेरी प्राउड ऑफ मी, शी इज वेरी प्राउड ऑफ रोहित सर। वी हैव अ एसोसिएशन, हम चेन्नई एक्सप्रेस वाला, तो शी वाज लाइक वेरी थ्रिल्ड, वेरी हैप्पी। एंड सारा, व्हाट हैव यू टू से? आई मीन, आई वाज ओवरवेलम्ड। माय मॉम एंड माय ब्रदर केम टू वॉच द स्क्रीनिंग एंड दे बोथ वेरी वेरी डिफरेंट पीपल, और दोनों ही हंसे हैं, दोनों ने तालियां बजाई और दोनों ही रोए हैं, तो मतलब मैं तो बहुत ही खुश हूं। एंड सोनू, यू? ऑफ कोर्स, मैं सबसे आखिरी वाली जो जितनी लड़कियां थी सब, सोनू हॉट लग रहा है, सोनू है, अभी शर्मा रहा है, अभी बता नहीं सकते किन किन लोगों ने कहा है ये बात। हॉट विलन्स का ट्रेंड चल रहा है आजकल। रोहित जी, आपके सामने, आपके ठीक सामने, ये अरुण की वॉइस है क्या? हाय, हट, क्या बात है। नहीं, मैं इसको जान, रोहित जी एंड रणवीर, सभी से सवाल ये है कि डेफिनेटली फिल्म धमाका करने वाली है, क्योंकि जिस तरह से रिस्पॉन्स आ रहा है एंड जिस तरह से गाने का 100 मिलियन क्रॉस कर चुका है गाना, आँख मारे वाला, आई थिंक फिल्म रिलीज होने से पहले 200 क्रॉस कर जाएगा एंड, तो जिस तरह से, इस तरह से हम देखते हैं कि वेस्ट के गाने इस तरह से मिलियंस ऑफ व्यू आते हैं एंड हमारे हिंदी फिल्म इंडस्ट्री का ये गाना जिस तरह से क्रॉस हो रहा है, आप मानते हैं कि बहुत बड़ी ओपनिंग मिलने वाली है, बहुत ही धमाका करने वाली है? सभी से सवाल रणवीर, सारा। नहीं, जनरली बताऊं, मतलब 13 फिल्म का एक्सपीरियंस बताता हूं, ये कोई नहीं प्रेडिक्ट कर सकता, यू नो, कि कितनी बड़ी ओपनिंग लगेगी और कितनी बड़ी हिट होगी। सब कोशिश करते हैं अच्छी बनाने के लिए, एक है कि अवेयरनेस हो जाता है, एक अगर हिट गाना हो तो उससे अवेयरनेस बढ़ता है, अरे ये कौन सी फिल्म का गाना है, कौन सी फिल्म का गाना है। सो सॉन्ग सिर्फ उतना हेल्प करता है अवेयरनेस के लिए, उसके बाद पिक्चर देखना या ना देखना ना, ये ऑलरेडी डिसाइडेड होगा फैमिलीज में, मास में या कॉलेज स्टूडेंट्स में, जब प्रोमो आता है पहला तो दे डिसाइड कि हमको ये फिल्म देखनी है नहीं देखनी है। जो गाना, हिट गाना, ऑलवेज वो एक अवेयरनेस क्रिएट कर लेता है, सो वो अवेयरनेस डेफिनेटली क्रिएट हो गया। अब फिल्म का तो फ्राइडे ही पता चलेगा। सारा, रणवीर जी, यही सवाल यही कि मिलियंस ऑफ व्यू आ गए हैं, ट्रेलर की बात करूं या गाने की बात करूं, फिल्म से और उम्मीदें आपकी बढ़ जाती हैं, क्योंकि जिस तरह की फिल्म है, जिस तरह से ट्रेलर, गाने का रिस्पांस मिल रहा है। सॉरी, मैं दीपिका के ख्यालों में खोया हुआ था, फ्रैंकली। फ्रैंकली मतलब आपने फिल्म नहीं देखी? फिल्म नहीं देखी आपने? आई एम सॉरी, आपने फिल्म नहीं देखी, आप दीपिका के ख्यालों में ही थे। फिल्म तो देखी, दीपिका ने भी देखी। भाई, रोहित सर को इतने कॉम्प्लीमेंट्स दिए दीपिका ने कि मैंने कहा मेरे को भी कुछ बोल। मैंने उसको बोला, देगी ना, हम लोग का पुराना एसोसिएशन है, तू अभी ज्वाइन हुआ है कैंप में। सारा, अच्छा, सारा जी एंड रणवीर जी, सारा जी एंड रणवीर जी, एक सवाल, मुझे ये स्टैटिस्टिक्स, आंकड़े, नंबर्स मेरे को समझ में नहीं आते यार, मैं धंधे वाला नहीं हूँ, मैं कलाकार हूँ, तो मेरे को वो टाइप के सवाल कर। अच्छा, एक सवाल ये, रिसेंटली सारा जी, रणवीर जी, एक प्रोग्राम में आपने सारा एंड कार्तिक आर्यन की मुलाकात कराई। आया, तो तू अभी आया, आया, अरुण इज इन फॉर्म नाउ, ये पावर प्ले में चल रहा है अरुण। हम ऐसा माने रणवीर, इंडस्ट्री के लव गुरु हैं आप, है? आपको लव गुरु माने, जिस तरह से आपने मुलाकात करवाई सारा एंड रणवीर, गुरु जी, लव गुरु, आप बताइए कुछ। अरुण, आप भी मिल लेना इसके बाद। सारा ऑकवर्ड फील कर रही। सारा जी, कुछ कहना चाहेंगे आप? देखो क्या है, कौन नहीं चाहेगा
कार्तिक और सारा को एक फिल्म में साथ देखना. बोथ आर यंग एंड टैलेंटेड मच लव्ड आर्टिस्ट ऑफ आवर न्यू जेनरेशन. इसलिए मैंने कहा आप मिल लो, यू कैन एक्सचेंज नोट्स एज एक्टर्स, डिस्कस एक्टिंग थियरी. और हाँ मतलब हाँ अच्छा होता है ना, अच्छा होता है ना, लोगों को मिलना चाहिए. मतलब मिलना जुलना इज गुड. हाँ अच्छा सारा जी आपका मेरे बिना पिक्चर बना रहे तुमने. मेरी औकात नहीं है यार सर, क्या बोल रहे हो, मैं नहीं बन रहा प्रोड्यूसर, शी इज द प्रोड्यूसर. तो क्या मैं सजेस्ट करूंगा, क्योंकि बहुत ही स्वीट लग रहे थे. बहुत ही स्वीट लग रहे थे. ये पेयरिंग अच्छी रहेगी फॉर स्क्रीन. इट्स अ गुड सजेशन, आई विल फॉरवर्ड इट टू दीपिका. थैंक यू. सारा जी कैसा है? सारा जी रणवीर टोल्ड अस दैट ही इज ऑल सेट टू गो टू सिंगल स्क्रीन थिएटर्स टू सी द पब्लिक रिस्पांस. व्हाट अबाउट यू एंड रोहित? Have you, will you be joining him? I think we will be joining him. I don't know if we'll join him, but we'll go definitely do the same thing, which is go to the single screen theaters and watch. Again in burqa. Yeah, this time for sure. This time for sure. Yes. Pratij, my question here. My question is for you. The name Simba has already created a lot of buzz. So what are your plans for expanding your brand now? So I think we have been very lucky with our products. Just 2 years ago, we were at 6 crores turnover. I don't like to talk a lot of numbers, but I think it just gives a better perspective. This year, we are touching 150 crores. And we've not even launched, we've launched only in 5 cities and 3 states. Like 5 cities, not entire states, and 3 states particularly. So I just hope that we'll be able to launch across the country very, very soon. And with the love and blessings of this team here and everybody of you, we'll be growing very fast. So सारा मतलब भाई ने बता दिया कि हम लोग गलत प्रोफेशन में अंदर हैं. वो पक्का है. नहीं वो पक्का है. हाँ मैं रणवीर को बोलने ही वाला था सबको कि आप लोग के बड़े उल्टे सीधे एसोसिएशन से आप मेरे पास आओ. सो सारा योर फर्स्ट फिल्म केदारनाथ है, ग्रिन सेल वेल ऑन द बॉक्स ऑफिस, बट व्हेन इट कम्स टू या सो व्हेन इट कम्स टू स्क्रीन प्रेजेंस एंड योर एक्टिंग स्किल, your Kedarnath movie that couldn't sell well on the box office, but it's still when coming up to acha good fine. So Sara, coming up to your screen presence and acting skills, that is something in your blood, and it has been appreciated a lot. So what sort of this preparation you had gone through this time to woo the audience? So I feel that every film is different, and every set is different. Working with Rohit sir was of course different. There was a different language that one had to kind of get a little acquainted with, which is Marathi. There was dance with Ranveer that's very different. The energy that just everybody on set had was so different. So to try to match up to that was quite tricky. So I think that every set has its own processes, and every team has their own methods. So it was quite different, and I like to believe I've learned quite a lot with Rohit sir. रणवीर ऑन योर ऑन योर जैकेट. अच्छा कर रही है केदारनाथ. आप ऐसे क्यों बोल रहे हो, मुझे सचमुच लग रहा है अच्छा कर रही है. नहीं जेन्युइनली इट्स डूइंग वेल. मैं एज अ प्रोड्यूसर आई एम टेलिंग इट्स जेन्युइनली इट्स स्टिल इन थिएटर्स यार. या या ऐसा भी हो सकता है कि मतलब ये फ्राइडे को सारा की दो-दो पिक्चर चल रही हो. हां इंशाल्लाह यार. यस यस सो रणवीर जी जस्ट गॉट नखरे दिखाए. या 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 Thank you very much. Ranveer, last, we just got to see on your jacket, Inferno, written Inferno on your jacket on the back side. That means a dangerous fire. So, aap kuch lafzon mein. So, are you... So, with this, we... So, is it part of a strategy of promotion?